यात्रीगण कृपया ध्यान दीजिए। गाड़ी संख्या 14-110 कानपुर चित्रकूट एक्सप्रेस कानपुर सेंट्रल से चलकर घाटमपुर हमीरपुर रोड रागौर अतारा के रास्ते चित्रकूट धाम करनी को जाने वाली गाड़ी प्लेटफॉर्म नंबर 1 पर आ चुकी है। May I have your attention please? Train number 141110 Kanpur Chitrakoot Express from Kanpur Central to Chitrakoot Dham Garhi via Khatampur, Hamirpur Road, Ragaur, Atara has arrived on platform number 1. यात्रीगण कृपया ध्यान दीजिए। गाड़ी संख्या 14-110 कानपुर चित्रकूट एक्सप्रेस कानपुर सेंट्रल से चलकर घाटमपुर हमीरपुर